हेलो गाइज, आपका स्वागत है मेरे ब्लॉग में। गाइज कैसे आप सभी ठीक होंगे। तो गाइज आज हम दिखाएंगे आपको कल क्या क्या हुआ यहाँ पे हमारी फ्लैट पे क्या क्या काम हो गया। यहाँ पे कचरा पड़ा है बहुत ज़्यादा, अभी कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे अभी पेंटिंग वेंटिंग हो रही है, लाइट वाइट कुछ नहीं लगा। इधर ये कांच लग गया कल, इधर ये स्टोन लग गया, इधर जाली पूरी लग गई, पूरी जाली लग गई इसमें मंदिर में। ये गाइस ये बन गया डीजे डीजे लुक वाला पल्ले। डीजे वाला सूर्य ये अंदर अंदर सूर्य का ये पल्ले है डीजे का। इसकी डिजाइन जैसे दूर से लग रही है जैसे डीजे है। इधर ये हमारे सेल्फ लगा दी, कांच के सेल्फ लग गए इसमें, देखो गाइस। अभी पेपर वेपर सब लगे हैं, पेंटिंग हुई नहीं है पूरी। इधर लग गई है एसी, इधर भी लग गई, इधर भी सेल्फ लग गए। ये देखो गाइस झूला, जो पूरा सागवान की लकड़ी से बना है झूला, यहाँ पे झूला लगेगा। इधर लगने वाले वुडन फ्लोरिंग, इसलिए हमने ये बेड को कर दिया खड़ा। बहुत वजन ज़्यादा है इसमें, बहुत तकलीफ आई थी। इसमें लाइट लग गया, फैन लग गया। इधर ही आएंगी तिजोरी, बहुत बड़ी तिजोरी आएगी। यहाँ पे 2 पल्ले लगेंगे फिर इसे, और यहाँ पे भी ऐसे लग गई है। यहाँ पे लगने वाला है फोटो फ्रेम, और यहाँ पे ये बनेगी रेक, लोहे की रेक। यहाँ पे पेपर वेपर लगे हैं, क्यों कल यहाँ पे पेंट कर रहे थे। तो गाइस बताइए कैसे लगी आपको। इधर इधर भी पाइप लगे हैं प्लम्बर के, ये देखो शावर वावर पूरे लग गए हैं। इधर भी पूरे लग गए हैं। ये कल लगाया था हमने कांच, इस पल्ले में भी कांच लगाया था। और यहाँ पे आएगा बहुत बड़ा मिरर, तो यहाँ पे आएगा बहुत बड़ा मिरर। और ये कपाट, ये देखो गाइस इसमें लगा है सेंसर, जिससे कि यहाँ पे से पल्ला बंद करेंगे तो हो जाएगा बंद, और इसे से खोलेंगे तो हो जाएगा चालू। बहुत अच्छा लगा मेरे को तो ये, जिससे कि यहाँ पे से ये देखो ऐसे होगा। ये ड्रॉर अभी इसमें, तो ये है प्रोफाइल के पल्ले, इसमें लगने वाले हैं कांच। इसमें भी अंदर लगा है सेंसर लाइट वाला, ये जैसे कि बंद हो जाएगी, जैसे खोलेंगे तो लाइट चालू हो जाएगी। देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है ये बाजू का कपाट है, इसमें भी लाइट लगी है ऊपर प्रोफाइल लाइट। और ये है ड्रॉवर, इसके ऊपर कांच रखा है। इसमें भी लाइट लगी है। तो गाइस हम काम की करते हैं शुरुआत। तो आज हम लगाएंगे यहाँ पे ये रोड वाला ब्रैकेट। हम कर रहे हैं रोड की कटिंग, वो अंदर ब्रैकेट लगा उसमें लगाएंगे रोड, तो इसकी कटिंग करेंगे।
तो ये यहाँ पे है बाथरूम में कांच का पार्टीशन लगा रहे हैं। अरे यार ऊपर देखा नाली दिक्कत है। यहाँ पे लग रही है वुडन फ्लोरिंग। तो हो गया खाने खाने का टाइम। अब हम जा रहे हैं खाना खाने के लिए टेरिस पे। तो बोतल कहाँ है? उधर ही तो उधर क्यों रखा है ना यार। हम सब गरीब जा रहे हैं खाना खाने। हाँ कुत्ते लोग छोटू क्यों गंडक, इसलिए परसों खाने नहीं दिया। प्लेट ले लिया खाने नहीं दिया। क्यों का कंप्लेंट ले लियो गरीब। इधर हम खाएंगे खाना। तो इतना खाना आने वाला है। इधर कर रहे हैं भाई साहब लोग की सेटिंग। इधर हो रहा है लाइनिंग वॉश पेंट। भाई साहब को हरी नींद ले रहे हैं ओबासी। गाइस हो रहा है डिको पेंट। पेंटर ठेकेदार अंदर हो रहा है डिको पेंट। इधर कर रहा है सुनील जॉइंट वाइट जॉइंट। लाइट नहीं लगा सुनील अभी। सुनील चल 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 सुनील चल। 9 बज गया। तो गाइज हम घर जा रहे हैं घर। अब हो गया आज का पूरा दिन। आ जाओ सब आ जाओ। ये हमारी लिफ्ट आ गई है। तो गाइज आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। ऐसे ही और वीडियो के लिए